अब मैं दावा देती हूँ हर्षदा जमात की तालिबा आयशा अफजल को कि वो स्टेज पर आए और तालीम की अहमियत पर रोशनी डालें। अस्सलाम वालेकुम। I would like to preach over the importance of education. Good and proper education plays a great role in shaping our future. We can say that education is socially and personally an essential part of human life. We cannot ignore the importance of education in our life at any cost. As we see, daily in the society, many social issues are there because of the lack of proper education. Social issues like inequality, gender discrimination, religious differences, and so many other problems are there because of the lack of proper education. Proper and good education helps us to maintain personal and social standards. The more knowledge we get, we grow and develop more in the life. Being well educated never only means to earn certificates and good salary from recognized and reputed organization companies. However, it also means to be social and good person in the life. It helps us to determine whether the something is good or bad and other people's related to us. The first purpose of getting good education is being good, successful, and personal and professional life. We all are incomplete without proper education because education makes us right thinker and correct decision maker. In such a competitive world, education has become a necessity for all human beings after food, cloth, and shelter. Education provides us solutions to our problems. It promotes good habits and awareness about corruption, terrorism, and so many other social issues among us. Education is the only key to success in our personal and professional life. Education provides us various types of knowledge and skills. It is a continuous, slow, and secure process of learning which starts when we take birth and ends when our life ends. Learn to become a good person. Learn to live in home, society, community, and friend circle. Attending school and receiving education is extremely vital for every person and necessary for those who want to achieve success. We all take birth in same manner, in same planet. However, do not get same opportunity to receive such type of formal education which may lead every one of us towards success because of the lack of money and knowledge of parents. One who gets proper education becomes admired by the members of family, community, and country. Proper education brings equality among human beings and removes the feeling of difference. Education not only makes us able to learn about history, science, mathematics, geography, and other subjects, however, it makes us smart enough to learn how to live life and handle bad situations. Thank you. Amidst us, we have such an inspiring personality, Mr. Haseeb Ahmed Siddiqui, Director of Hajj at Madinatul Hajjaj, Islamabad. His work ethics and discipline granted him the pinnacle of success. He has very energetic and cooperative personality and brings innovation and discipline to his workflow. His last visit to the school was remarkable, where he encourages for the school discipline, and that reminds him of his childhood memories. Sir, please come on stage and share your prestigious thoughts on the function. Respected chairpersons, audience, parents, and little fellows, students, you remind me about my student life and give me energy. And you make me young, and I have no praise, no words, that you remind me my childhood. मैं इंतहाई मशहूर हूँ चेयरपर्सन मिसेस कुरैशी लासानी मंसूर का, आपके पेरेंट्स का, स्टूडेंट्स का, कि आपने मुझे यह ऑनर अपॉर्चुनिटी दी कि मैं आऊँ
और इस तकरीब सादत में जो है अपने ख्याल का इजहार करूँ। मुझे जो सबसे बड़ी खुशी हुई है इस इंस्टीट्यूशन में आके, जो मैंने एक चीज़ ऑब्ज़र्व की, वो ऑब्ज़र्व ये की कि हम लोग खाम खाम में वेस्ट के पीछे जाते हैं। मैंने इस इंस्टीट्यूशन में आके जो सबसे बड़ी चीज़ देखी कि थिंक लोकली, अपने आप को देखो, अपने आप को जांचो और उसके हिसाब से स्ट्रेटजी बनाओ। जितना भी हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान घराने में पैदा हुए, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा, लेकिन यह मेरे खुद बच्चे भी इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में इस्लामाबाद में पढ़ते हैं, लेकिन जो बेगर, जो चीज़, जो बेसिक नॉलेज बच्चों के लिए, जो अदब पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए जो मैंने यहाँ देखा, वो काबिले सताइश है। तालीम तरबियत के बगैर नामुकम्मल। तालीम, आप कितना ही कुछ पढ़ लें, कितना ही बड़े फिलोसफर बन जाएं, किताबें रख लें, अगर आपके अंदर तरबियत नहीं है। तरबियत की मैं बड़ी छोटी सी एक मिसाल देता हूँ। हम सबको पता है सफाई नस्ल मान है। मुसलमान अगर सिर्फ, आज हम सिर्फ इस सफाई निस्लान के स्लोगन को प्रचल लें, तो मैं आपको गारंटी देता हूँ ना करोना रहेगा, ना परोना रहेगा, ना ये रोना रहेगा। ये सफाई निस्लान जो है ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया। मैं बहुत खुश हुआ, मैं यहाँ पे आके बता नहीं सकता कि इन सफ़ेद बालों में मुझे अपना जो है ना लड़कपन नजर आया। ये बच्चे जो बिल्कुल खोपलों की तरह हैं, मैंने स्टेज पे आके बड़े बड़े लोगों को कांपते देखा, बड़े बड़े लोगों को कांपते देखा, बड़े बड़े लोगों की टांगे खिलते देखे, लेकिन प्रेज टू, तारीफ़ के काबिल हैं ये असातिज़ा जिन्होंने इस छोटी सी उम्र में इनको वो कॉन्फिडेंस दिया कि वो आए और दुनिया के अंदर अपने आप को साबित करने के लिए एक कॉन्फिडेंस जो किसी भी इंसान को किसी भी चीज़ को लेने के लिए चाहिए होता है, वो इन्होंने इस छोटी सी उम्र में इन बच्चों में डेवलप किया। और मेरी दुआ है कि यही हमारा, यही सरमाया है, यही हमारा, इसके लिए हम झूठ और सच बोलते हैं। हमें अपनी औलाद के लिए, अपने बच्चों के लिए तरबियत का वो आला स्टैंडर्ड रखना चाहिए कि ये आगे चल के एक बेहतरीन हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए हमारा सर जो है फ़ख्र से जो है बुलंद है। मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि मेरा मिसेस कुरैशी के साथ ताल्लुक जो है वो हज की वजह से है। मिसेस कुरैशी हमारे हाजी कैंप में एक मास्टर ट्रेनर ही नहीं है, मेरे लिए एक तनकीद के लिए, मेरे लिए एक एजुकेशन के लिए, मेरे लिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मेरा विजन ये होता है कि मैं सीधा जा रहा हूँ, मिसेस कुरैशी मेरा कान पकड़ के मेरा विजन यहाँ से यूँ करती है। तो मैं इनसे बहुत कुछ सीखा भी है। मैं ये नहीं कहता कि हज में हमने जो भी इम्प्रूवमेंट की है, हम ये नहीं कहते ये इन लोगों की महूने में ना, ये हमें फीडबैक देते हैं, इन लोगों की हमें कदर करनी चाहिए। मैं एक बार फिर तहे दिल से आप लोगों को मशकूर हूँ। रिक्वेस्ट ये है कि जैसे मैंने यहाँ पे देखा, मैंने आने से पहले मैंने कमिटमेंट नहीं की थी मिसेस कुरैशी से, मैंने मिसेस कुरैशी से कमिटमेंट नहीं की थी। मैंने कहा था मैं उस टाइम आऊँगा जब आपके इंस्टीट्यूशंस का पूरा बगौर मुताला करो। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने इनवाइट किया, मैं आया, मैंने देखा, सिलेबस तक मैंने देखा,
सब चीज़ें चेक की, दे आर फार बेटर देन व्हीकल हाउस, दे आर फार बेटर देन सिटी स्कूल्स, बिकॉज दे ट्रेन देम विद अवर एथिक्स। हमारा तारीखी पस मंजर क्या है, हमारा उठना बैठना क्या है, हमारे माशरे की रिक्वायरमेंट क्या है, ये जो चीज़ जो ये इम्पार्ट कर रहे हैं। मैं इसलिए नहीं इनकी तारीफ कर रहा कि ये मेरे साथ एसोसिएट हैं, लेकिन बात ये है जब तक हम इनके हाथ नहीं बुलंद करेंगे ना हम इस माशरे में चेंज ला सकते हैं। हमें चाहिए कि सच के आगे, सच्चाई के आगे, रोशनी के आगे इनको सपोर्ट करें, और मेरी सपोर्ट इनके साथ है जब तक मैं इधर इस्लामाबाद में पोस्ट हूँ या कहीं पे भी, मेरी सर्विसेज आपके लिए हाजिर है। मेरी दुआ ये है कि ये जिस तरीके से तरबियत कर रहे हैं, रिक्वेस्ट एक छोटी सी आप पेरेंट्स से भी है कि आप उस्ताद के साथ भरपूर तामून करें। ये आपको एक बच्चे को एक लाइन पे लेके आ रही है, लेकिन आप ये देखें कि ये नमाज का अगर आपके बच्चों को लेके आ रही है तो आपका भी फर्ज है कि कम से कम आप चार बच्चों को चार वक्त की नमाज पढ़ाएं। चार वक्त ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि एक टाइम और नमाज जिसमें एक मरतबा सलात, सलात के बारे में ये है कि जिसने नमाज पढ़ ली वो उसके ईमान की गवाही, उसके ईमान की गवाही दो। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट ये है कि जो ये आपको पढ़ा रही हैं, जो आपकी औलाद को मुंतकिल कर रहे हैं, ये आज के माशरे की यकीनी हमारी ज़रूरत है। चाइना में जो हो रहा है, कोरोना में या जो हो रहा है, ये सब इस्लाम के दीन फितरत की तरफ लेके आ रहे हैं। हम मटेरियलिस्टिक इतने हो गए हैं कि हम दीन फितरत से हट रहे हैं, बस दीन फितरत की तरफ आ रहा है, हम दीन फितरत से हट रहे हैं। तो खुदारा अपनी औलाद को, ये आपका सरमाया है, आपने अपना कीमती वक्त आज यहाँ पे निकाला है, आप इस पे थोड़ा सा ये जहाँ पे ये आपके औलाद को सीधा करते हैं, आप भी वो सपोर्ट इनको दें कि आपकी औलाद आपके लिए तनवर सायदार दरख्त बने। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह।